हाय फ्रेंड्स, आज मेरे पास एक वन प्लस 9 प्रो आया है जिसमें कि एस डी एम ट्रिपलेट प्लस CPU लगा हुआ है। मेरे हिसाब से एंड्रॉयड में सबसे बड़ा CPU है साइज़ में, और बहुत स्लिम है CPU अभी रिवॉल्व हो चुका है। अभी CPU रैम दोनों एक साथ में ही लगाएंगे। नीचे हल्का सा थोड़ा फ्लक्स डला हुआ है और ऊपर का हिस्सा प्रॉपर क्लीन है। थोड़ा फ्लक्स डाल के फिर दोनों एक साथ में ही लगाएंगे इसको। फ्लक्स ज़्यादा नहीं लेना है जी, अगर ज़्यादा फ्लक्स हो गया तो हो सकता है कि आपका CPU हिल जाए या फिर रैम हिल जाए। हमेशा एक चीज़ का आप ध्यान रखिए कि जैसे कि आपका SMD का एयर फ्लो रहता है, वहाँ पे शील्ड अगर आप कट करते हो तो वो चीज़ सही रहता है। जैसे अभी मैं हीट कर रहा हूँ, तो जैसे ही हीट और एयर वहाँ पे अगर मैं शील्ड नहीं कट करता तो वो शील्ड के अंदर ही घूम के अगर कोई दूसरे पेस्टेड IC है तो उनको ड्राई करेगा। शील्ड इसीलिए कट करना ज़रूरी है और कुछ उसके पीछे रीज़न नहीं है। नहीं तो वो अंदर ही अंदर आपका हीट और एयर घूमता रहेगा। अभी जो मैं SMD यूज़ करता हूँ 861DW है, तो कंपनी का PPD तो थोड़ा हार्ड रहता है, जैसे कि जो लेड यूज़ करते हैं कंपनी वाले। तो अभी मैं 330 टेम्परेचर है और एयर इसका 60 है। फ्लक्स चारों ओर बाहर आ चुका है, इसका मतलब है कि हमारा CPU बैठ चुका है। थोड़ा ठंडा होने तक वेट करते हैं। अगर जिसको भी एंड्रॉयड का ट्रेनिंग लेना हो, हैंड स्किल रिलेटेड, स्कीमेटिक रिलेटेड, फॉल्ट फाइंडिंग रिलेटेड, तो डिस्क्रिप्शन में कृष्णा सर का नंबर दे दिया है, आप कांटेक्ट कर सकते हो कृष्णा सर को, या फिर मुझे भी आप डायरेक्टली कांटेक्ट कर सकते हो। अभी भी बोर्ड काफ़ी गर्म है, थोड़ा ठंडा होने का इंतज़ार करते हैं। बैटरी इसीलिए नहीं लगा रहा क्योंकि बोर्ड काफ़ी गर्म है अभी भी। चलिए, बैटरी अभी लगा दिया है, चार्जिंग लगा के चेक करते हैं कि क्या कंडीशन है। वाइब्रेट हुआ है तो हम थोड़ा पलट के देख लेते हैं। तो आप देख सकते हो कि वन प्लस का सिंबल आ चुका है। माइक्रोस्कोप का लाइट थोड़ा डाउन कर देता हूँ तो प्रॉपर दिखेगा। सेकंड लोगो भी बढ़ चुका है। कस्टमर कह रहा था कि जैसे कि कभी कभार लोगो रुकना और कभी कभार स्टार्ट ही ना होना,
तो कस्टमर बोला था कि मैंने रीसेट किया है, अगर रीसेट हुआ होगा तो लेट होने में काफ़ी देर लग जाएगी। अगर रीसेट नहीं हुआ होगा तो 20-25 सेकंड में सेट स्टार्ट हो जाएगा। वीडियो देखने के लिए सभी व्यूअर्स को बहुत बहुत धन्यवाद।